कौन से परिंदों की तिजारत जायज़ है? क्या ऐसे परिंदों की ख़रीदो फ़रोख्त जायज़ है जो घरों में आराइश की नीयत से पिंजरों में क़ैद रखे जाते हैं? आतिफ़ हुसैन साहब ओमान से पूछते हैं। जी हाँ, जायज़ है भाई। घरों में जो पिंजरों में जो परिंदे क़ैद किए जाते हैं तो इंसान है वो, और परिंदा मानूस हो जाता है उसी पिंजरे से, वो ज़्यादा टेंशन ज़्यादा दिन लेता नहीं है, उसी पिंजरे से मानूस हो जाता है। तो जायज़ है उन परिंदों को रखना भी और बेचना भी, बशर्ते कि उनकी खुराक का और उनके आराम का ख्याल किया जाए।